आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि अगर आपके पास है कोई रेडमी या फिर एमआई का फ़ोन और अगर आपको अपने फ़ोन में साउंड प्रॉब्लम आ रही है, यानी कि अगर आपके फ़ोन में साउंड वर्क नहीं करता है कॉल आने पर या फिर किसी ऑडियो या फिर वीडियो को प्ले करने पर, तो ये प्रॉब्लम आप कैसे ठीक कर सकते हैं, आइए आज की इस वीडियो में जानते हैं। तो सबसे पहले इस प्रॉब्लम को ठीक करने के लिए अपने फ़ोन में सेटिंग्स को ओपन करिए। सेटिंग्स में आने के बाद आपको नीचे स्क्रॉल करके एक ऑप्शन मिलेगा, यहाँ पर साउंड एंड वाइब्रेशन, यहाँ पर इस पर क्लिक करिए। क्लिक करके अगर आपका वॉल्यूम यहाँ से कम कर रखा है आपने, तो आप ये ज़रूर चेक करिए। अगर कम है तो इस टाइप से आप यहाँ पर मीडिया, रिंगटोन और अलार्म वॉल्यूम को इस टाइप से इंक्रीज कर लीजिए। यहाँ पर इस टाइप से इंक्रीज करके चेक करिए, आपकी प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। और आपको चेक करना है नोटिफिकेशंस, अगर आपका यहाँ पर नन सेलेक्ट है यानी कि कोई साउंड सेलेक्ट नहीं है, तो नोटिफिकेशन के टाइम आपका यहाँ पर साउंड नहीं आएगा। तो यहाँ पर रिंगटोन पर क्लिक करके कोई साउंड यहाँ पर क्लिक करके आप उसके सामने अप्लाई पर क्लिक कर दीजिए और ओके करेंगे तो आपकी साउंड के लिए यहाँ पर नोटिफिकेशन की रिंगटोन सेट हो जाएगी। सेम अगर रिंगटोन की आपकी कोई सेलेक्ट नहीं है, कोई साउंड सेलेक्ट नहीं है, तो नीचे प्रोफाइल पर क्लिक करके रिंगटोन्स पर क्लिक करके कोई रिंगटोन यहाँ पर अप्लाई कर दीजिए। अब उसके बाद ओके करेंगे। अब यहाँ पर आपको चेक करना है उसके बाद आपकी प्रॉब्लम ठीक हो चुकी है या फिर नहीं। अगर उसके बाद आपको प्रॉब्लम आ रही है तो सेटिंग्स में आने के बाद अबाउट फ़ोन पर क्लिक करके आपको चेक करना होगा, अगर आपके फ़ोन में कोई अपडेट आया है तो आप अपने फ़ोन को अपडेट कर लीजिए। अगर अपडेट नहीं आया है तो बैक आइए, उसके बाद अपने फ़ोन को आप रीस्टार्ट कर लीजिए, यानी कि बंद करके चालू कर लीजिए। अगर आपकी प्रॉब्लम सॉल्व नहीं होती है तो हो सकता है आपके फ़ोन में है कोई हार्डवेयर प्रॉब्लम, यानी कि हार्डवेयर इशू, तो यहाँ पर वो आप अपने फ़ोन के लोकल सर्विस सेंटर या फिर किसी मोबाइल शॉप पर रिपेयर करा सकते हैं। वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें।